नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका द पास्ट टाइम पर। आज हम दक्षिण भारत, रंगों से भरी धरती, प्राचीन मंदिर और इतिहास उतना ही समृद्ध और विविध जितना इसका परिदृश्य। 2500 साल से भी ज्यादा समय से यह क्षेत्र सभ्यता का पालना रहा है, शक्तिशाली साम्राज्यों के उत्थान और पतन का गवाह रहा है। हर एक समय की रेत पर एक अमिट छाप छोड़ गया है। संगम युग के कवियों से लेकर लहरों पर राज करने वाले शक्तिशाली चोलों तक, राष्ट्रकूटों और चालुक्यों के स्थापत्य चमत्कारों से लेकर होयसल और काकतियों की कलात्मक चालाकी तक, और अंत में राजसी विजयनगर साम्राज्य, दक्षिण भारत की कहानी वीरता, ज्ञान और सांस्कृतिक प्रतिभा की एक महाकाव्य गाथा है। सुगंधित मसालों और प्राचीन ज्ञान की यह धरती हमें समय के माध्यम से यात्रा करने, अपने शासकों की विरासत का पता लगाने और अपने लोगों की स्थायी भावना पर अचंभा करने के लिए आमंत्रित करती है। प्रत्येक राजवंश ने अपने अद्वितीय योगदानों के साथ दक्षिण भारतीय इतिहास के भव्य टेपेस्ट्री में एक जीवंत धागा बुना है। एक टेपेस्ट्री जो आज भी विस्मय और आश्चर्य को प्रेरित करती है। जैसे ही हम इस गौरवशाली अतीत के इतिहास में उतरते हैं, आइए हम उन किंवदंतियों, विजयों और अमिट भावना को फिर से खोजें जो दक्षिण भारत की आत्मा है। आइए हम महान सम्राटों की विरासत, अपने कलाकारों और विद्वानों की प्रतिभा और उन स्थायी परंपराओं का जश्न मनाएं जो इस भूमि और इसके लोगों को एक साथ बांधे रखती है। यह दक्षिण भारत की कहानी है, मानव भावना, रचनात्मकता और लचीलापन की स्थायी शक्ति का प्रमाण। हमारी यात्रा समय की धुंध में शुरू होती है, एक ऐसे युग में जिसे संगम युग के नाम से जाना जाता है। 3री शताब्दी ईसा पूर्व से 3री शताब्दी सी तक फैला यह काल दक्षिण भारतीय इतिहास के उस दौर का प्रतीक है जैसा कि हम जानते हैं। तमिल कवियों की पौराणिक सभाओं के नाम पर संगम युग अपार साहित्यिक और सांस्कृतिक उथल पुथल का समय था। एक ऐसे समय की कल्पना कीजिए जब राजा और कवि युद्ध या राजनीति के लिए नहीं, बल्कि भाषा और कला के विशुद्ध प्रेम के लिए इकट्ठा होते थे। संगम कवियों ने अपने विचारोत्तेजक छंदों के माध्यम से प्राचीन दक्षिण भारत में जीवन का एक विशद चित्र चित्रित किया। उन्होंने वीर राजाओं, भयंकर युद्धों और आम लोगों के दैनिक जीवन के बारे में गाया। उनके प्रेम, लालसा और प्राकृतिक दुनिया की सुंदरता से भरे उनके काव्य हमें उस समय के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जीवन में अमूल्य अंतर्दृष्टि प्रदान करते हैं। संगम युग के 3 महान राजवंशों चेर, चोल और पांड्य ने उल्लेखनीय समृद्धि की अवधि की अध्यक्षता की। व्यापार फला फूला दक्षिण भारत को रोम और मिस्र जैसी दूर की भूमि से जोड़ा। शहर गतिविधियों से गुलजार थे और शाही संरक्षण में कला और शिल्प फले फूले। संगम युग ने दक्षिण भारत की सांस्कृतिक और साहित्यिक परंपराओं की नींव रखी। इस युग के काव्य और साहित्य आज भी कलाकारों, विद्वानों और विचारकों को प्रेरित करते हैं, जो मानवीय अभिव्यक्ति की स्थायी शक्ति और एक बीते युग की कालातीत अपील के प्रमाण के रूप में कार्य करते हैं। जैसे ही संगम युग समाप्त हुआ, कावेरी नदी डेल्टा के उपजाऊ मैदानों से एक नई शक्ति का उदय हुआ, शक्तिशाली चोल साम्राज्य। महत्वाकांक्षी और सक्षम शासकों के उत्तराधिकार में चोलों ने खुद को एक क्षेत्रीय शक्ति से भारतीय इतिहास के सबसे प्रभावशाली साम्राज्यों में से एक में बदल दिया। उनका शासनकाल 9वीं से 13वीं शताब्दी सी तक दक्षिण भारत के लिए एक स्वर्ण युग का प्रतीक था। चोल अपनी सैन्य कौशल, अपने कुशल प्रशासन और कला और वास्तुकला के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध थे। चोल सम्राटों ने अपनी शक्तिशाली सेनाओं और दुर्जय नौसेना के साथ अपने शासन को दूर दूर तक बढ़ाया। उन्होंने विशाल प्रदेशों पर विजय प्राप्त की। अपने साम्राज्य का विस्तार पूरे दक्षिण भारत में और यहां तक कि समुद्र के पार श्रीलंका, मालदीव और दक्षिण पूर्व एशिया के कुछ हिस्सों तक किया। लेकिन चोल केवल विजेता से कहीं अधिक थे। वे महान निर्माता और कला के संरक्षक भी थे। उनके शासन में भव्य मंदिर,
जटिल रूप से नक्काशीदार और उत्तम मूर्तियों से सजे पूरे देश में उभरे। तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर, एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल, आज चोल साम्राज्य की स्थापत्य प्रतिभा और शाही भव्यता के प्रमाण के रूप में खड़ा है। चोल विरासत उनकी सैन्य और स्थापत्य उपलब्धियों से आगे तक फैली हुई है। उन्होंने एक सुव्यवस्थित प्रशासनिक प्रणाली की स्थापना की, व्यापार और वाणिज्य को बढ़ावा दिया और एक जीवंत सांस्कृतिक वातावरण को बढ़ावा दिया। चोलों के शासनकाल ने दक्षिण भारत पर एक स्थायी प्रभाव छोड़ा। आने वाली सदियों के लिए इसके राजनीतिक, सांस्कृतिक और कलात्मक परिदृश्य को आकार दिया। I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.